बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक नई वीडियो के साथ हाजिर हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले सेम रिक्वेस्ट कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक करें और बेल आइकॉन पर लाजमी क्लिक करें। चलें अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज हम बात करेंगे अपने सबसे प्यारे दोस्त तुर्की के बारे में, तुर्की की डिफेंस इंडस्ट्री के बारे में। पहले तो हम ये देखेंगे कि तुर्की डिफेंस के मामले में क्या क्या चीज़ें बनाता है और उसको क्या क्या प्रॉब्लम्स हैं, और फिर बताएंगे कि उसका सोल्यूशन क्या है। सोल्यूशन तो खैर हम नहीं बता सकते, लेकिन हम ये कम से कम बताएंगे कि रे ऑफ लाइट कहाँ से आ रही है, उम्मीद की किरण कहाँ से नजर आ रही है। चलें बात करते हैं तुर्की के डिफेंस प्रोजेक्ट्स की तरफ। सबसे पहले आपको पता है कि पाकिस्तान 4 एडीए क्लास कॉर्वेट्स ले रहा है तुर्की से। उसके बाद 30 हेलीकॉप्टर्स ले रहा है, गनशिप हेलीकॉप्टर्स ले रहा है, T-129 हेलीकॉप्टर्स। उसके बाद तुर्की ने अपने 10 अटैक हेलीकॉप्टर्स फिलीपींस को भी सेल किए हैं। पाकिस्तान ने ये जो अपने F-16 जो MLU स्टेटस के ऊपर अपडेट किए थे, ये भी पाकिस्तान ने तुर्की से ही अपडेट करवाए थे। पाकिस्तान ने अमेरिका नहीं भेजे थे। मेरा नहीं ख्याल कि पाकिस्तान आज भी, उस वक्त भी, किसी भी वक्त भी अमेरिका पे इतना ज्यादा एतमाद कर सकता है कि पाकिस्तान अपने F-16 जो है उनको अपग्रेडेशन के लिए अमेरिका भेज दे। पाकिस्तान ने तुर्की भेजे थे। उसके बाद आपको पता है कि GF-17 थंडर के लिए एसलसान पॉड जो है वो पाकिस्तान तुर्की से ले रहा है। उसके बाद तुर्की बहुत ज्यादा जो है आर्मर्ड व्हीकल्स बनाता है। उसने तुनेसिया, तुर्कमेनिस्तान, बहरीन वगैरह को इसको सेल किया है। हेलीकॉप्टर्स बहुत ज्यादा बनाता है। हेलीकॉप्टर्स की आगे चल के बात होगी, इसलिए इसको मैंने छेड़ा। उसके बाद सेल्फ प्रोपेल्ड गन्स बना रहा है। उसने साउथ कोरिया के साथ मिलकर T-155 सेल्फ प्रोपेल्ड गन बनाई है। उसके बाद मल्टी बैरल रॉकेट लॉन्चर्स वो बना रहा है, TR-122। उसके बाद राइफल्स बना रहा है, MPT-76 राइफल है। पाकिस्तान भी इसमें इंटरेस्टेड है और पाकिस्तान भी इसको लेने का सोच रहा है। एक बहुत जबरदस्त क्रूज मिसाइल है जो तुर्की ने बनाया है। मेरा दिल है कि पाकिस्तान उसको अपने F-16 के ऊपर उसको इंटीग्रेट करे, लेकिन अगर डेफिनेटली वही बात कि आपको अमेरिका से इजाजत लेनी पड़ेगी। सोम क्रूज मिसाइल है, ये बड़ा जबरदस्त है। ये नेवल पर्पजेस के लिए भी आप इसको यूज कर सकते हैं, इसको आप लैंड अटैक के लिए भी यूज कर सकते हैं। बहुत जबरदस्त है, ये एंटी शिप भी है और आप इसको लैंड अटैक के लिए भी यूज कर सकते हैं। उसके बाद आल्टे टैंक है, बड़ा जबरदस्त है। पाकिस्तान भी इंटरेस्टेड था, लेकिन किसी वजह से नहीं अभी तक पाकिस्तान ने लिया। वजह आपको आगे चल के बताता हूँ। उसके बाद ड्रोन इंडस्ट्री है, जिसमें तुर्की बहुत ज्यादा इस वक्त आगे है। अमेरिका और इसराइल जो है दुनिया में सबसे ज्यादा आगे ड्रोन इंडस्ट्री में अमेरिका और इसराइल समझे जाते हैं, लेकिन उनके बारे में मसले मसाइल ये हैं कि वो आपको सोर्स कोड नहीं देते, वो आपको ऑटोनॉमी नहीं देते इन ड्रोन्स के ऊपर कि आप उनके अंदर मॉडिफिकेशन कर सकें, आप उनको खुद से उनको यूज कर सके और उनके अंदर इंटीग्रेट वेपन्स कर सकें। अमेरिका और इसराइल आपको ये नहीं देते, हालांकि उनकी ड्रोन टेक्नोलॉजी दुनिया में बेस्ट समझी जाती है। तुर्की के साथ ऐसा कोई मसला नहीं है। तुर्की आपको ऑटोनॉमी भी देता है, आपको सोर्स कोड भी देता है और आपको सारा कुछ वो देता है जो कि आपको अमेरिकन और फ्रेंच और दूसरे तीसरे वगैरह नहीं देते, और उनकी टेक्नोलॉजी भी बहुत अच्छी समझी जाती है। दुनिया की टॉप 100 जो डिफेंस मैन्युफैक्चरर्स हैं उनके अंदर 4 तुर्की की कंपनियां हैं। आप इससे अंदाजा लगा लें कि 100 दुनिया के अगर टॉप डिफेंस मैन्युफैक्चरर्स हैं तो उनमें से 4 तुर्की की कंपनियां हैं। अब हम थोड़ी सी बात करेंगे कि इतना जबरदस्त डिफेंस प्रोड्यूसर होने की वजह से, इतना जबरदस्त डिफेंस मैन्युफैक्चरर होने के बावजूद तुर्की जो है वो हमें दुनिया के सेंटर स्टेज पे क्यों नहीं नजर आता, उसके जो वेपन्स हैं वो हमें इस तरह से क्यों नहीं नजर आते। वही चीज मेन प्रॉब्लम जो कि चाइना फेस कर रहा है। देखें, एक चीज होती है कि आपने एआई में बहुत ज्यादा तरक्की कर ली, आपने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बहुत जबरदस्त तरीके से पढ़ ली, आपने मशीन लर्निंग पढ़ ली, आपने दूसरी तीसरी चीजें पढ़ ली, लेकिन ये जो मटेरियल साइंसेज होती है इसके अंदर महारत हासिल करना ये एक अलग से फील्ड है साइंस की। आपको मैं बताऊं कि इंजन वही प्रॉब्लम है जो कि चाइना भी फेस कर रहा है, और इंजन ही वो प्रॉब्लम है जो कि इस वक्त तुर्की की डिफेंस इंडस्ट्री जो है वो भी फेस कर रही है। इंडिया ने तेजस के अंदर कावेरी इंजन लगाने का सोचा, आज तक नहीं बना सका। बहुत जबरदस्त डिफेंस इंडस्ट्री होगी इंडिया की, लेकिन ये जो मटेरियल साइंसेज हैं ये इनके आगे किसी की बस नहीं चलती। मटेरियल्स आपको चाहिए होते हैं, आपने उनके ऊपर चीजें डेवलप करनी होती हैं। आप आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, मोबाइल कंप्यूटिंग, ये वो इलेक्ट्रॉनिक्स वगैरह सब कुछ डेवलप कर लोगे, लेकिन जब तक आप मटेरियल साइंसेज के ऊपर कुछ ऐसी चीजें आ जाती हैं जहां पे आपको मटेरियल साइंसेज चाहिए होती हैं। चले एक एक करके हम ना जो इस वक्त तुर्की के प्रोजेक्ट्स हैं जो इस वक्त इंजन की वजह से डिले हो रही है या इवन खत्म होते जा रहे हैं। कई ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं जो डिले हो गए हैं बहुत ज्यादा, और कई ऐसे हैं कि जो जिनका खतरा है कि वो बिल्कुल ही खत्म हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि उनको इंजन नहीं मिल रहे। कोई पॉलिटिकल रीजन है, कोई और मसला है, जो भी मसला है, चलें डिस्कस करते हैं। सबसे पहले आल्टे टैंक की तरफ हम आएंगे। ये $multi-billion टैंक प्रोजेक्ट है। इसके ऊपर उन्होंने कोशिश की कि हम इलेक्ट्रिक इंजन लगा लें, लेकिन वो आपको पता है इलेक्ट्रिक इंजन वो थ्रस्ट दे ही नहीं सकता। कतर ने कहा कि जी हम बहुत ज्यादा तादाद में आपसे टैंक लेंगे, लेकिन आप हमें 2020 तक इनको प्रोवाइड करें। ये 2020 आ गया हुआ है, अभी तक कोई पता ही नहीं है। उसके बाद अब तुर्की वालों ने कहा कि जी हम 2022 के अंदर जो है इसको आपको बना के दे देंगे आल्टे टैंक, लेकिन वो एक चीज जो है वो डिले से डिले होती जा रही है और कोई आगे टेक्नोलॉजी दूसरी फील्ड्स में आगे बढ़ती जाएगी। एक वक्त आएगा कि आपका प्रोजेक्ट जो है वो आपको बंद करना पड़ जाएगा। अब तुर्की ये नहीं कर सकता क्योंकि वो तुर्की बहुत ज्यादा आगे जा चुका हुआ है आल्टे टैंक के अंदर, लेकिन उसको कुछ ना कुछ सोचना पड़ेगा और वो अपना टैंक उसको ऐसा बनाना पड़ेगा, अपना इंजन उसको ऐसा बनाना पड़ेगा जो कि वो अपने टैंक के अंदर लगा सके। तुर्की ने जर्मनी से रिक्वेस्ट की थी कि आप हमें टैंक का इंजन दे दें, लेकिन तुर्की ने भी
किसी भी पॉलिटिकल रीजन की वजह से उसको छोड़ दिया और उसको नहीं दिया और जर्मनी ने इनकार कर दिया। फिर सबसे बड़ा जो उनका प्रोजेक्ट है TFX फाइटर जेट 5th जनरेशन फाइटर एयरक्राफ्ट है, और उसके बाद उनके कुछ हेलीकॉप्टर्स हैं। जून 19 को एक कंपनी है तुर्की की टुसास इंजन इंडस्ट्रीज, उसने एक इंजन बनाया, छोटा सा इंजन है, TJ 300 मिनिएचर टर्बोजेट इंजन है। ये उन्होंने कहा कि ये जो इंजन है ये हम अपने आने वाले क्रूज मिसाइल्स, लैंड अटैक क्रूज मिसाइल्स और एंटी शिप क्रूज मिसाइल्स के अंदर लगाएंगे। कुछ दिन पहले तुर्की ने एक क्रूज मिसाइल का तजर्बा किया है, ATMACA, आपने इंटरनेट पे भी देख लिया होगा। उसके अंदर जो इंजन लगा हुआ है वो है KTJ 3200 इंजन। अब ये उनके केल ग्रुप ने बनाया, जबरदस्त इंजन है, डेफिनेटली अगर तजर्बा किया है तो उसके अंदर वो इंजन उन्होंने लगे, लेकिन ये छोटे छोटे इंजन है, तुर्की को बड़े इंजन चाहिए। और ये देखें, ये जून 19 को उन्होंने इसका जो है TJ 300 का तजर्बा किया, ये उससे भी छोटा इंजन है। ये जो ATMACA के अंदर इंजन लगा हुआ है ये उससे भी छोटा इंजन है, और जो ATMACA के अंदर जो इंजन लगा हुआ है वो KTJ 3200 इंजन है, और वो केल ग्रुप ने तुर्की के अंदर बनाया। और आने वाले दिनों में तुर्की जो है वो कह रहा है कि हम मजीद बड़े इंजन बनाएंगे, जिसकी वजह से हम एंटी शिप क्रूज मिसाइल्स और लैंड अटैक क्रूज मिसाइल्स के अंदर जो है उनकी रेंज जिनकी ज्यादा होगी, इसलिए बड़े इंजन भी हम बनाने के काबिल हो जाएंगे, लेकिन आने वाले दिनों में। अब बात कर लें कुछ TFX 5th जनरेशन फाइटर जेट। इसका जो इंजन है वो उसके लिए प्रॉब्लम बना हुआ तुर्की के लिए। तुर्की ने सबसे पहले रोल्स रॉयस को, जो इंग्लैंड की कंपनी है, उसको कांटेक्ट किया और उनसे कहा कि जी आप हमें, रोल्स रॉयस से कहा कि जी आप हमें इसका इंजन बना के दें। हमारी कंपनी जो केल ग्रुप है, जिसका अभी मैंने आपको बताया कि ATMACA के साथ उन्होंने जिसका जो इंजन बनाया, उन्होंने कहा कि जी आप हमें, रोल्स रॉयस को कहा कि जी आप हमें TFX 5th जनरेशन जहाज का इंजन बना के दें, और $124 मिलियन की उन्होंने एक डील कर ली। तुर्की कहता था कि आप हमें ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी करें इसकी। रोल्स रॉयस ने इनकार कर दिया, इंग्लैंड ने इनकार कर दिया। उन्होंने कहा कि जी नहीं, हम आपको, आप हमसे इंजन बनवा लें, लेकिन हम आपको ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी यानी कि टेक्नोलॉजी ट्रांसफर नहीं करेंगे कि आप इसको अपने मुल्क में बना सकें। यहाँ पे आके बात फंस गई। इट मींस कि तुर्की को अपना इंजन बनाना पड़ेगा TFX के लिए। अभी भी बातचीत चल रही है, लेकिन अभी वो मटेरियलाइज नहीं हुई। इसकी वजह से क्या हुआ कि TFX जो 5th जनरेशन जो तुर्की का जहाज है वो 2023 के अंदर उसकी पहली फ्लाइट होनी थी, अब वो डिले होकर 2025 चली गई है। यानी कि ऑलरेडी वो डिले था, अब मजीद 2 साल डिले हो गए तो 2025 में और टेक्नोलॉजी आ जाएगी। ठीक है, आप अपना प्लेटफॉर्म तो तैयार कर लोगे, लेकिन आप डिले से डिले होते जा रहे हो। उसके बाद तुर्की अपना एक हेलीकॉप्टर बना रहा है, यूटिलिटी हेलीकॉप्टर है, ट्रांसपोर्ट हेलीकॉप्टर है, VIP उसमें आप ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं, सिविल तरीकों से आप उसको यूज कर सकते हैं, लेकिन अपना हेलीकॉप्टर बना रहा है T-65 गोकबे, इसको मैं शायद सही तरीके से प्रोनाउंस ना कर सकूं, गोकबे। उसके अंदर TS 1400 इंजन जो है तुर्की ने लगाना है, लेकिन अभी वो TS 1400 इंजन जो है वो तुर्की बना रहा है। उन्होंने हेलीकॉप्टर बना लिया है, हेलीकॉप्टर इस वक्त वो उड़ रहा है, उसकी सितंबर में फर्स्ट फ्लाइट हो गई थी, अभी वो उड़ रहा है, उसको उन्होंने सीरियल प्रोडक्शन में ले आए, लेकिन अभी उसके ऊपर कौन सा इंजन लगा हुआ है? CTS 800A इंजन लगा हुआ है, ये अमेरिकन कंपनी है हनीवेल, उसका इंजन उन्होंने लगाया हुआ। वही बात आ गई कि अपने एक हेलीकॉप्टर के लिए उनको अमेरिकन इंजन परचेज करना पड़ गया। अब अमेरिकन इंजन परचेज करने का मतलब है कि आपने अगर इस हेलीकॉप्टर को कहीं बाहर सेल करना है तो आपको अमेरिका से इजाजत लेनी पड़ेगी। अमेरिका का एक रूल है कि अगर किसी भी प्रोडक्ट के अंदर, किसी भी डिफेंस प्रोडक्ट के अंदर अगर अमेरिका का सिर्फ 2% भी कोई पार्ट्स लगे हुए हैं तो आपको अमेरिका से प्रायर इजाजत लेनी पड़ेगी। तो अगर ये एक अच्छा हेलीकॉप्टर है, सस्ता हेलीकॉप्टर है, पाकिस्तान कहता है कि भाई आप हमें दे दें, पाकिस्तान इटली से हेलीकॉप्टर लेता है, पाकिस्तान और मुल्कों से हेलीकॉप्टर लेता है, आपको जरूरत पड़ती रहती है सिविल पर्पजेज के लिए, आपको मिलिट्री पर्पजेज के लिए हेलीकॉप्टर्स की जरूरत पड़ती है। अगर आप इटली से हेलीकॉप्टर लेना चाहेंगे तो आपको अमेरिका की इजाजत की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि इस वक्त जो इंजन यूज हो रहा है उसके अंदर वो अमेरिकन इंजन है। तो आप जब तक तुर्की अपना इंजन नहीं बनाता TS 1400, ये हमारे लिए बेकार है, ये इवन तुर्की के लिए भी बेकार है। तुर्की ने किसी को भी सेल करना हो, पाकिस्तान को छोड़ दें, किसी को भी सेल करना हो तो तुर्की को अमेरिका से इजाजत लेनी पड़ेगी। तो ये कुछ चीजें थी। उनका हेलीकॉप्टर्स में उनको चाहिए, उनके जो लैंड अटैक क्रूज मिसाइल्स हैं, जो एंटी शिप क्रूज मिसाइल्स हैं, जो उनका आल्टे टैंक है, उसके बाद जो उनका 5th जनरेशन जहाज है, इन सब के लिए इंजन जो हैं तुर्की को अपने मुल्क में बनाने पड़ेंगे। अगर उसने अपनी डिफेंस इंडस्ट्री को फरोग देना है, उसने अपनी डिफेंस इंडस्ट्री को ऊपर लेके जाना है। अभी भी वो बहुत जबरदस्त है, बहुत जबरदस्त है, लेकिन अगर मजीद ऊपर लेके जाना है तो उसको इंजन की जो प्रॉब्लम है उसके ऊपर काबू पाना पड़ेगा। वो उसकी तरफ लगे हुए हैं, काम कर रहे हैं, लेकिन मजीद उनको जो है अपने इस इंजन प्रॉब्लम की तरफ काबू पाना पड़ेगा। तो क्या मैंने आपको शुरू में कहा था कि उसकी एक उम्मीद की किरण भी है। उम्मीद की किरण मैं आपको बताता हूँ। आपको मैंने शुरू में एक और बात बताई थी कि पाकिस्तान ने जो अपने F-16 जो थे उनको अपग्रेड करवाया था MLU स्टेटस के ऊपर, वो तुर्की से करवाया था, पाकिस्तान ने अमेरिका नहीं भेजे थे। अच्छा, यहाँ पे एक थोड़ा सा डिफरेंस है। पाकिस्तान के जो F-16 हैं वो प्रैट एंड विटनी इंजन यूज करते हैं, और जो तुर्किश F-16 हैं वो जनरल इलेक्ट्रिक के F-110 इंजन यूज करते हैं। और तुर्की के लिए जो अच्छी बात यह है कि ये जो जनरल इलेक्ट्रिक का जो F-110 इंजन है उसके कुछ पार्ट्स जो हैं उन्होंने तुर्की के अंदर बनाना शुरू कर दिए हैं। यानी कि आप चलो कुछ ना
कुछ तो उन्होंने स्टार्ट किया। उसके बाद जो बोइंग का 787 ड्रीम लाइनर है और जो एयरबस का A380 का जो जहाज है उसके जो इंजन के पार्ट्स हैं वो तुर्की अब अपने मुल्क में बनाना शुरू उसने कर दिए हैं। ये कुछ ऐसी चीजें हैं कि जब तक तुर्की बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स पे हाथ नहीं डालेगा इंजन के, उसकी डिफेंस इंडस्ट्री जो है वो पीछे रहेगी। अब तुर्की ने बड़े बड़े जो है मतलब आप देखें 787 बोइंग और एयरबस 380 ये बड़े बड़े जहाज हैं, इनके इंजन भी बड़े बड़े हैं। तो उस हवाले से तुर्की ने अब इनके अंदर जो है कुछ कंपोनेंट्स बनाना शुरू कर दिए हैं और अपने जैसा कि मैंने आपको बताया कि वो अपने हेलीकॉप्टर का भी इंजन बना रहा है। उसके बाद उसने जो ये अपना एक क्रूज मिसाइल बनाया है उसका भी इंजन उसने अपने मुल्क में तैयार करना शुरू कर दिया है। तो कुछ उम्मीद की किरण है, लेकिन वही बात कि अगर तुर्की ने अपनी डिफेंस इंडस्ट्री को आगे लेके जाना है तो तुर्की को इंजन प्रॉब्लम की तरफ बहुत ज्यादा तवज्जो देनी पड़ेगी और सेम फॉर चाइना को भी इस तरह ही करना पड़ेगा। तो दोस्तों उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज इसको लाइक करें, चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिएगा और आगे इस वीडियो को शेयर लाजमी कर दें। थैंक यू, अल्लाह हाफिज।